कुछ इस तरीके के साउंड इफेक्ट आप कैसे डाउनलोड कर सकते हो, वो भी बिना किसी कॉपीराइट के, और साथ ही अपनी YouTube वीडियो में उनको यूज करके YouTube वीडियो को और भी इंटरेस्टिंग बना सकते हो। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं कि जो तरीके मैं आपको बताने वाला हूं उनसे आप इजीली साउंड इफेक्ट को डाउनलोड करके बिल्कुल फ्री में किसी भी कॉपीराइट के यूज कर सकते हो। तो हमारा सबसे पहले और आसान तरीका है YouTube ऑडियो लाइब्रेरी, जहाँ से इजीली बहुत सारे साउंड इफेक्ट डाउनलोड कर सकते हो और साथ ही यहाँ से आप बैकग्राउंड म्यूजिक भी डाउनलोड करके उनको अपनी YouTube वीडियो में यूज कर सकते हो। अब बात करते हैं दूसरे तरीके की। तो सिंपली आपको अपने मोबाइल में कोई भी एक ब्राउज़र को ओपन करना है और सर्च बार में सर्च करना है ये वेबसाइट mixkit.com। तो सर्च करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस शो होगा। तो आप यहाँ से साउंड इफेक्ट ही नहीं बल्कि स्टॉक वीडियो, स्टॉक म्यूजिक, वीडियो टेम्पलेट भी डाउनलोड कर सकते हो। तो हमें साउंड इफेक्ट डाउनलोड करना है तो यहाँ से साउंड इफेक्ट्स वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है। उसके बाद आपको जिस भी तरीके का साउंड इफेक्ट चाहिए वो इजीली आप यहाँ से सर्च बार में सर्च करके उसको सुन करके डाउनलोड कर सकते हो। तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।